नमस्कार दोस्तों मैं शूप्रियो आपको स्वागत करता हूँ Elementor Q&A के एक नए वीडियो में दोस्तों आज के वीडियो में हम जानेंगे कैसे हम Elementor के Accordion Element के जो Right और Left Side के Border है उसको हम कैसे Remove कर सकते हैं Generally Elementor के जो Accordion Widget होता है उसके Customization में आपको ये जो Left और Right Side का Border है उसको Separately Remove करने के Option नहीं रहता है यहाँ पर Accordion के Border Width और Border Color को Customize करने के Option दिया जाता है लेकिन Border Width को Control करने के लिए हमारे पास जो Option है उससे हम Separately Top, Bottom, Left या Right का Border हम Control नहीं कर सकता है हम यहाँ पर Globalize का जो Border है मतलब Overall जो Border है उसे हम Control कर सकते हैं तो आज की जो सवाल है वो पूछे है MG5 ने उन्हें कहा है कि उन्हें Elementor के जो Accordion Element है उसके Right और Left Side का जो Border है उसे हटाना है आज के वीडियो में हम जानेंगे कैसे हम Elementor के Accordion का Left और Right Side का जो Border है उसको हम Remove कर सकते हैं और Remove करने के बाद Accordion कुछ इस तरह के दिखेगा तो चलिए Practically Step by Step देखते हैं कैसे हम Accordion का Left Side और Right Side का Border रिमूब कर सकते हैं तो इसके लिए हमें थोरा सा CSS code add करना पड़ेगा बहुत ही छोटा एक code snippet होगा यहाँ पर यह code मैं आपको description में एक text file में दे दूंगा आपको code आसानी से use कर सकते हैं और उसके साथ मैं बहुत ही briefly आपको बताऊंगा कि यह जो code है यह आपको कैसे ढूंडना है और इसको कैसे implement करना है तो इसलिए इस वीडियो को आप ध्यान से देखिएगा अगर आप वीडियो को ध्यान से देखते हैं step by step मैं जो दिखाऊंगा वो आप follow करते हैं तो आगे जाके आपको कोई भी problem नहीं होगा तो चलिए मैं पहले यह जो section इसको मैं remove कर देता हूं तो अभी मैं यहाँ पर एक single section create करता हूं और यह जो section का width है मैं इसको रखता हूं 600 और इसमें हम मैं थोड़ा सा पहले margin add कर दे तो यह हमारा accordion element जो है वो यहाँ पर आ गया और इस element के surrounding जो water है इसे और भी visible करने के लिए मैं इस water color और width को थोड़ा सा change करूंगा width करता हूं 3 और color जो है मैं इसको करता हूं red अभी मैं इसको करता हूं update और फिर मैं यहाँ पर preview में देखता हूं तो अभी मैं यह जो element है इसको inspect करूंगा और इसके लिए मैं यहाँ पर right mouse क्लिक करूंगा और inspect पर क्लिक करूंगा तो देखिए यहाँ पर यह जो accordion widget है इसका element यहाँ पर आ गया है और हमें यहाँ पर ढूंड़ना है ऐसा कौन सा CSS classes है या फिर CSS ID है जो यह border के लिए responsible है या फिर जिसके through यह जो border ह इसको assign किया गया है तो हम क्या करेंगे हम एक के बाद element चेक करेंगे मैं पहले यह जो div class है इसके पर क्लिक करता हूं और देखता हूं यहाँ पर कोई border element है या नहीं है तो यहाँ पर मुझे कुछ नहीं दिख रहा है फिर मैं जाओंगा यहाँ पर और यहाँ पर आप देख और ग्रे कलर का है अगर आप थोड़ा सा पीछे जाके इसको देखेंगे तो आप देख पाएंगे जब हम पहली बार accordion element को drag and drop किया तो वहाँ पर by default एक gray border था और जो one pixel का था अगर मैं इस border के side में जो green tick है इसको मैं अगर uncheck करता हूं तो देखिए यहाँ पर यह जो border है य यहाँ पर elementary accordion और यहाँ पर elementary accordion item यह दो classes responsible है यह जो border है इसके लिए तो हमें इस classes को यहाँ पर copy करना है और इसमें हमें थोड़ा सा CSS code add करना है तो हम simply यहाँ पर जाएंगे और यहाँ पर इसको copy करेंगे तो हमने classes जो है वो copy कर लिया अभी हम Elementor में CSS code add करने के लिए दो तरीका अपना सकते हैं एक हम Theme के additional custom CSS area में जाके वहाँ पर हम CSS add कर सकते हैं और दूसरा तरीका है कि हम HTML widget को हम use करें और उसमें हम CSS code add करें मैं दो ही आपको customizer में additional CSS add करने के लिए जगा देया जाता है तो आप वो use कर सकते हैं तो इसके लिए आप यहाँ पर यह जो customize है इस पर click कर सकते हैं यहाँ पर theme में जाके यहाँ पर appiance में जाके यहाँ पर customize option आपको मिल जाएगा यहाँ पर भी आप क्लिक करके इस page में आ सकते हैं जहाँ पर theme का customize करने के option रहता है और अगर आप यहाँ पर एकदम नीचे जाएंगे तो देखिए यहाँ पर यह additional CSS का option है यह justify theme है मैं आपको यहाँ पर ही दिखाता हूँ तो हम क्या करेंगे यह जो class हमने वहाँ पर copy किया था मैं उस class को यहाँ पर add करता हूँ और यहाँ पर मैं यह जो card bracket है इसको मैं यहाँ पर add करता हूँ और इसके अंदर हम CSS code को add करेंगे तो border को define करने के लिए यहाँ पर मैं लिखता हूँ border left colon अभी हम यहाँ पर लिखेंगे 0px मतलब 0px देता हूँ semicolon तो देखिए यहाँ पर मैं जो code यहाँ पर add किया हूँ यह add करने के बाद भी यहाँ पर जो value है यहाँ पर कुछ change नहीं हो रहा है तो इसके लिए हमें क्या करना है यह जो code है इसको override करना है इसलिए हम यहाँ पर लिखेंगे important exclamation important देखिए यह जो left side का यहाँ पर border था वो यहाँ पर चला जाएगा और हम same यह जो code है हम same इसको copy करते हैं और यहाँ पर जो left लिखा था मैं उसका value में change करके यहाँ पर write कर दूँगा तो यहाँ पर lift था अभी मैं इसको कर दूँगा write बस इतना सही code हमें डालना है देखिए यहाँ पर right side का जो border था वो भी disable हो जाएगा तो यह आप theme का जो customizer option है वहाँ से आप यह कर सकते हैं तो मैं फिलाल यह code है मैं इसको copy कर लेता हूँ और मैं आपको दूसरा तरीका दिखाता हूँ तो इसके लिए मैं क्या करूँगा यहाँ पर जाओंगा और यहाँ पर हम एक html widget हम ले लेंगे और इसके लिए मैं यहाँ पर html search करता हूँ और यह जो widget है मैं इसके उपर यहाँ पर drag and drop करता हूँ यह आप कहीं पर भी कर सकते हैं उपर हो या फिर नीचे यहाँ भी कर सकते हैं और अभी हमें यहाँ पर यह code paste करना है लेकिन क्योंकि यह html field है और इसमें हमें CSS add करना है तो इसके लिए हमें यहाँ पर एक style tag देना close तो देखिए यहाँ पर automatic यह जो tag है यहाँ पर close हो गया और मैं यहाँ पर वो जो code था मैं उसको यहाँ पर paste कर देता हूँ तो paste करने से क्या होगा देखिए यह जो CSS code था वो यहाँ पर apply हो गया और यहाँ पर accordion का जो left और right side का जो water था वो disable हो गया और अगर आप html use कर करेंगे तो यहाँ पर एक gray field आपको दिखेगा लेकिन जब आप इसको publish करेंगे तो यहाँ पर कोई gray field यहाँ पर नहीं दिखेगा और अगर आप यहाँ पर accordion का border width अगर आप बढ़ाएंगे तो यह बढ़ेगा लेकिन इसमें left और right side में कोई भी फरक नहीं पड़ेगा औ और अगर आप और भी accordion यहाँ पर add करते हैं जैसे add item करते हैं यहाँ पर तो देखिए यहाँ पर भी यह जो left side का border है यह disable है तो यह जो code है यह पूरा accordion element के उपर implement हो जाएगा और मैं जो code यहाँ पर use किया वो code मैं description में दे दूँगा अगर आपको यह वीडियो अच्छे लेगे दोस्तो तो इसको like कीजिए और अगर आप हमरी चैनल में नए है तो इस चैनल को आप subscribe कर लिजिए साथ में bell icon भी दबाएए ताकि wordpress के उपर आने वाले वीडियो का notification आपको मिलते रहें और अगर आपके मन में इस वीडियो के regarding कोई भी question है तो comments में जाके मुझसे पूछिए मैं उसका जरूरुतर दूँगा धन्यबाद दोस्तो